अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे चैनल शिफा मेडिकल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं फैज मोहम्मद नोमानी आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपकी ज़िंदगी खुशहाल गुजरती होगी। उसी खुशहाल ज़िंदगी को और खुशहाल बनाने के लिए हम अपने चैनल पर घरेलू आसान इलाज आपको बताते रहते हैं। उम्मीद है हमारा काम आपको ज़रूर पसंद आता होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर पहली बार हमारे चैनल को आप देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे बताए हुए किताबी नुस्खे आप तक सबसे पहले पहुँचते रहे। दोस्तों, जैसा कि हमें मालूम है सर्दी की जो मौसम है वो शुरू हो रही है और सर्दी की मौसम में ज्यादातर मौसमी जो बीमारियां होती है उसमें सर्दी जुकाम होता है और ज्यादातर जो खांसी होती है जिसमें आदमी परेशान हो जाता है। ज्यादातर ये जो खांसी होती है वो छोटे छोटे बच्चों को भी होती है। आज की वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जो आसानी के साथ अपने घर पर कर सकते हो। छोटे बच्चों को चाहे खांसी हो जाए, छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको ये नुस्खा काम आ जाएगा। देखो दोस्तों, मौसम में सर्दी जुकाम हो या खांसी हो तो इसका इलाज घर पर करना चाहिए। पहले के दौर में जैसा कि घर पर इलाज होता था ऐसा नहीं है। थोड़ी सी सर्दी या खांसी हो जाए तो इसके लिए डायरेक्ट जो गोली खाने के लिए बैठ जाए या डॉक्टर के पास चले जाए या टीका ले ले या जो गोली वगैरह या एलोपैथी की कोई भी दवा इस्तेमाल करे, उससे साइड इफेक्ट भी होता है। आप देसी इलाज कीजिए जिसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और घर पर जो घरेलू नुस्खे हैं वो कीजिए। बड़े बुजुर्गों को कई ऐसी नुस्खे मालूम होते हैं, उनसे लेना चाहिए और वो जैसा बताए वो इलाज करना चाहिए। आज की वीडियो में आपको एक नुस्खा बताऊंगा, बेहतरीन नुस्खा है जिसमें एक शहद है। आपको शहद लेना है 2 चम्मच और 1 चम्मच आपको लेना है प्याज का रस। जी हाँ दोस्तों, ये स्क्रीन पर आप देख रहे हो प्याज है, हर घर में होती है और शहद भी हमें जरूर रखना चाहिए। तो शहद की चूंकि तासीर जो होती है वो गर्म होती है और सर्दियों के मौसम में ऐसे भी इस्तेमाल करना चाहिए। और भी जो शहद के फायदे आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा। तो 2 चम्मच शहद लेना है, 1 चम्मच आपको प्याज का रस लेना है और प्याज का रस शहद में मिलाकर आपको थोड़ा सा हल्का गर्म करना है। और जब आप इस्तेमाल करो सुबह को खाने से पहले और नहर में इस्तेमाल करना है और रात को सोने से पहले, यानी ये इस्तेमाल करने के बाद आपको पानी वगैरह नहीं पीना है। तो 2 चम्मच शहद के साथ 1 चम्मच प्याज का रस थोड़ा गर्म कीजिए और हल्का गर्म आप चाट लीजिए। इंशाअल्लाह ताला इससे 1 दिन में ही आपको काफी फायदा हो जाएगा। सर्दी जुकाम जो मौसमी है या बलगम वाली खांसी है इससे काफी फायदा हो जाएगा। दोस्तों, ये बेहतरीन नुस्खा है, आप इसको जरूर एक बार ट्राई कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अगर बच्चे हैं तो 1 चम्मच शहद लेना है, बड़े आदमी है तो 2 चम्मच शहद लेना है और 1 चम्मच प्याज का रस। बच्चे हैं तो आधा चम्मच भी प्याज का रस काफी हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन नुस्खा, आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। जो मेडिकल पर दवा, इंग्लिश दवा, एलोपैथिक की दवा से बचिएगा और ये नुस्खा आप जरूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसे और वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आपके कोई भी दरखास्त है, किसी भी बीमारी के बारे में पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, हम इसका जरूर रिप्लाई देंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।